तो माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं इरफान मलिक और आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों टीवीएस रेडियन के बारे में। कुछ इस तरह की बात करने वाला हूं। एक बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है यूट्यूब पर कि रेडियन यानी टीवीएस की कोई भी बाइक एरर कोड बता देती है। एक ऐसा तरीका निकाला है यूट्यूब वालों ने यानी चैनल वालों ने कि रेडियन एरर कोड बता देती है या टीवीएस की कोई भी BS6 बाइक हो वो एरर कोड बता देगी। मुझे काफ़ी लोगों का कमेंट आए हैं और काफ़ी लोगों ने मेरे पास में कॉल भी किया है कि जी आप भी वो तरीका हमें बताइए, कौन सा तरीका है, ऐसे होता है या नहीं होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बतला दूं जो भी तरीका उन लोगों ने बताया है उसमें क्या कंडीशन है। सबसे पहले मैंने इंजीनियर से बात की उस बारे में कि इस तरीके से कोई हमारी BS6 गाड़ी एरर कोड बताती है, तो उन्होंने बोला कि इस तरीके से आपको कभी भी चेक नहीं करना है। पहली बात तो एरर कोड नहीं बताएगी और दूसरी बात आपका इश्यू भी सॉर्ट हो सकता है। तो दोस्तों, अगर हमारे पास कोई कस्टमर आ रहा है और आप इस तरीके से उसकी गाड़ी में कुछ काम कर रहे हो, इश्यू सॉर्ट हो जाता है, तो कस्टमर क्या बोलेगा, आपने सॉर्ट किया, या आप बोलोगे आपकी गाड़ी का खुद ही सॉर्ट हो गया। आपस में लड़ाई भी बच सकती है। तो ऐसा तरीका ना अपनाएं आप कभी भी जिससे कस्टमर को या आपको नुकसान हो या गाड़ी को नुकसान हो। सिर्फ टीवीएस के अंदर 2-3 ही गाड़ी ऐसी है जो एरर कोड बताती है। जो ISG सिस्टम वाली गाड़ियां हैं, जो साइलेंट स्टार्ट गाड़ियां हैं, केवल वही एरर कोड बताती है। अदरवाइज़ और कोई गाड़ी BS6 टीवीएस की एरर कोड नहीं बताती है। तो वो तरीका मैं दिखाने वाला हूँ और लाइव प्रूफ आपको दिखाऊंगा कौन सा तरीका है। और जिस तरीके को लोग मुझे बार बार फ़ोन करके बोल रहे हैं कि सर यूट्यूब पे हमने देखा है ऐसा हो रहा है लेकिन सही से नहीं बता रही है, आप सही से बताइएगा। तो मैं बताता हूँ कि उससे होता क्या है और क्या चीज़ है, किस तरीके से करना है आपको। ये हमारा डायग्नोस्टिक कपलर है। इसमें होता क्या है, जो लोग दिखा रहे हैं कि भाई ऐसे करके एरर कोड बता देगी, जबकि बता नहीं रही है गाड़ी, और ये तरीका बिल्कुल गलत है। इश्यू हमारा शॉर्ट हो सकता है। जो दो हमारी ब्लैक वाली वायर है उन दोनों वायर को आपस में जोड़ना है, जो यूट्यूब पे बताया जा रहा है। दोनों वायर को आपस में जोड़ा, उसके बाद TMAP TPS सेंसर की मैं वायर निकाल देता हूँ। ये आप देख सकते हो, TMAP TPS सेंसर की मैंने वायर को हटा दिया है। अब मीटर में आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी एरर कोड बताती है नहीं। आपको गिनना भी है। एक, 2, 3, 4, 5, 6। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। 1, 2, 3। इसने एरर कोड 3 बार बताया है, एक बार 6 बताया है, एक बार 9 बताया है और एक बार 3 बार बिलिंग किया है इसने। अब मैं TPS सेंसर की वायर को लगा देता हूँ। ये मैंने लगा दिया है। अब मैं इंजन टेम्परेचर सेंसर की वायर को निकालता हूँ और उसमें आपको दिखाता हूँ इसमें क्या बताएगी गाड़ी। मैंने निकाल दिया है। अब दोबारा से देखते हैं। एक, 2, 3, 4, 5, 6। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। 1, 2, 3। यानी कि सेम चीज़ इसने बताई है। अगर ये एरर कोड बताती तो दोनों का अलग अलग एरर कोड होना चाहिए था, लेकिन इसने सेम चीज़ बताया है। इसलिए आप कभी ऐसा ना करें, इस तरीके से आप चेक ना करें, क्योंकि काफ़ी लोग क्या कर रहे हैं, मैं एक चीज़ और निकाल के दिखाऊंगा आपको। काफ़ी लोग क्या कर रहे हैं, इस तरीके से एरर कोड चेक कर रहे हैं, बार बार सही सलामत गाड़ी का एरर कोड चेक कर रहे हैं सेंसरों की वायर निकाल कर। उससे क्या है, हमारा सेंसर या इश्यू ख़राब हो सकता है। अगर किसी में दिक्कत है तो कर भी सकते हैं आप बाई चांस, लेकिन एरर कोड नहीं बताएगी। और ये पक्का स्पष्ट है कि एरर कोड ये गाड़ी बिल्कुल भी नहीं बताएगी इस तरीके से।
ये केवल आपको OBD कनेक्टर में ही बताएगी। ये देखो पिकअप कॉइल का वायर है, ये भी हमारे सेंसर में गिनती आती है, क्रैंक एंगल सेंसर में। मैं इसकी वायर को डिस्कनेक्ट करता हूँ और अब दिखाता हूँ आप। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 1 2 3 4, 3 बार बताया, वही सेम सिस्टम इसने बताया है। अब मैं इसको लगा देता हूँ और उसके बाद फिर से देखते हैं। मेरी वायर तो कनेक्ट है दोनों आपस में, डायग्नोस्टिक कपलर की दोनों वायर कनेक्ट है, आप देख सकते हो दोनों वायर कनेक्ट है। तो अब फिर से देखते हैं, किसी सेंसर की कोई वायर इस समय नहीं निकली हुई है। क्या ये लाइट हमारी फिर ब्लिंक करती है? यानी कि ये फिर से ब्लिंक कर रही है, तो ये कोई कोड नहीं बता रही है। अब की बार इसने केवल 3 बार किया है। तो दोस्तों आप ऐसी गलती मत करें कि इस तरीके से चेक बिल्कुल भी गाड़ी को ना करें। मुझे काफ़ी लोग कमेंट करते रहते हैं कि आप लंबी वीडियो नहीं बनाते हो, शॉर्ट वीडियो बनाते हो। तो मैं शॉर्ट वीडियो में ही सब कुछ बता देता हूँ, इसलिए मैं लंबी वीडियो नहीं बनाता हूँ। इस तरह की फालतू चीज़ें कोई नहीं बताता हूँ कि इधर उधर की बात करने लगे। पहले मैं सीधा डायरेक्ट पॉइंट की बात करता हूँ। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, क्योंकि हम रोज़ाना टेक्निकल वीडियो इसी तरह की BS6 BS4 गाड़ियों की लाते रहते हैं। थैंक यू दोस्तों।